i3 आपको आ जाएगा 7,000 तक। नॉर्मल आपको 710 वगैरह मिल जाएगा 3,000 तक। अपना लॉजिटेक का है ये वाला, ये 3930E। तो इसकी MRP कितनी है? 12,000। और तुम कितने बेचोगे? 8,500। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। सो आज की जो हमारी वीडियो है वो बेस्ड है लेमेंटन रोड के ऊपर। सो हम लेमेंटन रोड जाने वाले हैं, वहाँ पर मुझे कुछ असल में पीसी के पार्ट्स बाय करने थे। लेमेंटन रोड बेसिकली जो लोग पीसी बिल्डिंग का शौक रखते हैं और गेमिंग का शौक रखते हैं उन लोग के लिए बेस्ट प्लेस है, क्योंकि यहाँ पर एकदम बेस्ट क्वालिटी के जो पीसी पार्ट्स है वो एकदम होलसेल रेट में मिल जाते हैं आपको। अगर आप ज़्यादा पार्ट्स बाय करेंगे तो आपको उतना होलसेल होते जाता है। वो असल में सब में एकदम MRP के भी नीचे बेचते हैं लोग। सो आई होप you will like my video. So let's get started. Subscribe to my channel and press the bell icon to never miss another update. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly, and I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver, no more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar, bring me back to where we started out. Get me out of now, to where we started out. Get me out of now, to where we started out. La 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 la, oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly, and I'll tell myself it's fine to be alone. हेलो गाइस, अभी हम आए थे राम IT वर्ल्ड में, बट सैडली रवि भाई और अरविंद भाई अवेलेबल नहीं है। तो अभी हम चंपक भाई से, सॉरी पंकज भाई से पूछेंगे जेठालाल के पंकज भाई से पूछेंगे भाई अभी कैसी प्राइसिंग वगैरह है। तो पंकज भाई बोलिए। अपने पास सबसे पहले तो CPU कौन कौन से अवेलेबल है? CPU में आपको मिल जाएगा इंटेल में i3 10 मिल जाएगा, i5 10 जनरेशन मिल जाएगा, अच्छा, i7 10 जनरेशन मिल जाएगा। और राइजन में? हाँ, राइजन में मिल जाएगा, राइजन 5 मिल जाएगा, राइजन 3 मिल जाएगा, राइजन 7 मिल जाएगा। अच्छा, ये i3 वाली प्राइसिंग क्या है अपनी? i3 10 हाँ, i3 10 आपको आ जाएगा 7,000 तक। अच्छा ठीक है। और ये ग्राफिक्स के साथ है क्या विदाउट ग्राफिक्स वाला? मतलब उसके अंदर इनबिल्ट जो रहता है? ये विदाउट ग्राफिक का रेट है। विदाउट ग्राफिक का रेट है। ग्राफिक का रेट कितना बढ़ता है? मतलब कोई ग्राफिक का रेट बढ़ जाएगा आपको 10,000 के आसपास जाएगा। अच्छा, 10,000 बढ़ जाएगा तो 10,000 का आएगा, आसपास जाएगा मतलब। हाँ। तो उसके अंदर अपन इंटीग्रेटेड जो छोटे मोटे गेम रहते हैं वो खेल सकते हैं इसका मतलब। हाँ, उसमें। और अगर तुम्हारे को अलग से कोई ग्राफिक्स कार्ड नहीं खरीदने का है तो आप ये वाला ले सकते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट वाले जो चीज़ है अपने पास, और कौन GPU कौन सा अवेलेबल है ग्राफिक कार्ड मतलब? GPU नॉर्मल वाले, पहले विदाउट स्ट्रीमिंग वाले बता दो, जो मतलब नॉर्मल 310 नॉर्मल आपको 710 वगैरह मिल जाएगा 3,000 तक। 3,000 तक। और अगर अपने को सब में पहले जो मतलब स्ट्रीमिंग में आता है जो छोटा वाला एकदम, वो RX 5600 आता है, ठीक है बराबर। तो उसकी प्राइसिंग कितनी आती है आपके पास? उसकी प्राइसिंग आपको अप्रोक्सीमेटली आ जाती है 35,500 तक आ जाता है। अच्छा ठीक है। और फिर अगर अपने पास RTX 3080 चाहिए या गीगाबाइट में भी वो वेरिएंट मिलता है ना शायद? हाँ, गीगाबाइट में मिल जाएगा। हाँ, तो उसकी प्राइसिंग कितनी आती है? क्योंकि वो बहुत ज़्यादा महंगा रहता है, कुछ 1,50,000 तक चले जाता है। तो आपके पास उसकी प्राइसिंग कितनी है? ये RTX 3080 आपको मिल जाएगा 1,08,000 तक आ जाएगा।
अच्छा ठीक है। और वो गीगाबाइट वाले मॉडल में? गीगाबाइट वाला आपको आ जाएगा उससे कम 1 लाख के आसपास जाएगा। अच्छा ठीक है। तो अभी आपका स्टोरेज में कौन कौन सा अवेलेबल है? स्टोरेज में अवेलेबल है कोई, जैसा किंगस्टन और फिर वेस्टर्न डिजिटल है अपना, सीगेट है, इसमें से कौन कौन से अवेलेबल है? हार्ड डिस्क में ना, हार्ड डिस्क में और फिर एसएसडी दोनों में बता दो। हार्ड ड्राइव में सब अवेलेबल है, किंगस्टन वगैरह है, नेक्स्टॉन का है। अच्छा, और किंगस्टन का अपना जो जैसा एसएसडी रहता है वो 256 जो अपन यूज़ करते हैं, 256 GB का जो अपन मेन सिस्टम इंस्टॉलेशन के लिए यूज़ करते हैं, वो कितने का अपने पास? 2200 का आ जाएगा। 2200 का। और 1 TB का हार्ड ड्राइव कितने का? वेस्टर्न डिजिटल का ब्लू वाला है, क्योंकि ग्रीन वाला मेरे ख्याल से थोड़ा अच्छा नहीं रहता। डेस्कटॉप का ना, डेस्कटॉप के लिए 2600 तक आ जाएगा। 2600 तक के। और 2 TB 3900। 3900 तक। अच्छा ठीक है। और मदरबोर्ड में अपने पास क्या क्या अवेलेबल है? गीगाबाइट मिल जाएगा, पावरएक्स मिल जाएगा, जेब्रॉनिक्स मिल जाएगा। अच्छा ठीक है। तो कौन से यही वाले अवेलेबल है खाली? हाँ यही अवेलेबल। अच्छा ठीक है। बायोशॉक वगैरह मिल जाएगा। 30M है ना, M2 मॉडल का है। ठीक है चलो। और फिर अगर स्ट्रीमिंग वगैरह के लिए चाहिए तो सबसे पहले तो अपने को चाहिए रहता है जो रहता है वेबकैम रहता है, बराबर। तो ये वेबकैम ऊपर जो लॉजिटेक वाला है, नहीं वो वाला नहीं, नॉर्मल वाला नहीं। अच्छा उसकी भी प्राइस बता देना और वो वाला बता दो। हाँ तो ये वाला कितने का है अपने पास? 2000। ये वाला 2000 तक चले जाता है, ठीक है। और फिर इसके बाद ये वाला लिनोवो का, ये 8500, अरे ये 2100 सॉरी, ये वाला 2100। इसकी MRP कितनी है अपने पास? MRP है कुछ 4500 की। अच्छा, और ये वाला जो अपना लॉजिटेक का है ये वाला, ये 3930E, तो इसकी MRP कितनी है? 12000। और तुम कितने बेचोगे? 8500। ठीक है सर, कोई नहीं। और ये जो अपने सादे वाले रहते हैं, ये नॉर्मल 600-700 जेब्रॉनिक्स का स्कूल के लिए। अच्छा इसके अंदर मैंने क्वांटम वाला भी देखा था जिसकी मतलब थोड़ी वीडियो क्वालिटी ठीक ठाक रहती है, जैसा मतलब दे देता है, तो वो क्वांटम वाले अपने पास अवेलेबल है क्या? नहीं, स्टॉक नहीं है, अभी आने वाला। अच्छा ठीक है। तो आप ऑनलाइन डिलीवरी करते हैं सब चीज़ों की? अगर हम लोग मतलब घर से ही मंगाए तो डायरेक्टली? हाँ मिलेगा। तो आप उसका नंबर वगैरह दे दीजिए मुझे। तो भाई अभी अपने पास अभी स्पीकर का टाइम आ गया है, तो अपने पास स्पीकर में एकदम बेस्ट कौन से? आईटी से, एनस्पोर्ट है, जेब्रॉनिक्स है। अच्छा ठीक है। तो इसका रेंज क्या है? ये 2.1 है, अरे 2.0 USB मल्टीमीडिया स्पीकर है। अच्छा, इसका रेंज क्या है अपने पास? प्राइस कितनी है इसकी? 850। 850 का। और वो जो ये वाला जेब्रॉनिक का कितने का है? 300 रुपये। 300 रुपये। ओके। और अपने पास ये एंड्स का? ये 500 रुपये। ये RGB के साथ है? हाँ 500 रुपये। ये 500 रुपये का RGB के साथ है। हाँ ओके। देन अभी मैकेनिकल कीबोर्ड्स अपने पास है ना? है ना, जेब्रॉनिक्स है, एनस्पोर्ट है। अच्छा ठीक है, चलो फिर वहाँ पर चलते हैं। ठीक है, तो सब में पहले जो अपने पास है वो कौन सा वाला कीबोर्ड है जो मतलब गेमिंग भी है, RGB भी है, और उसके बाद अपने को मतलब उसकी क्वालिटी भी अच्छी मिल जाएगी? और ये तो है एक जेब्रॉनिक्स। चलो जेब्रॉनिक्स से कौन सा है? नॉर्मल गेमिंग है, मतलब बेसिक वाला। हाँ। और इसका नाम क्या है? जेब्रॉनिक्स ट्रांसफॉर्मर 1। ठीक है, तो ट्रांसफॉर्मर 1 है। तो एक मिनट भाई, जरा माइक दिला सकते हैं? तो आप इसकी आवाज़ देख सकते हैं, ठीक है। और फिर इसके बाद इसकी प्राइसिंग कितनी है अपने पास? 1200 की है। अच्छा ठीक है। फिर इसके बाद ये वाला कौन सा अपना? अवेंजर जेब्रॉनिक्स का। एवेंजर है? टैग का, सॉरी किसका? टैग। ठीक है। इसकी आवाज़ एक मिनट, मतलब ये इसके मैकेनिकल कीबोर्ड है, लेकिन मैकेनिकल नहीं है, फुल मैकेनिकल। अच्छा ठीक है, लेकिन मतलब इसकी थोड़ी क्वालिटी मेरे को ठीक लगी, इससे अच्छा ट्रांसफॉर्मर की थोड़ी क्वालिटी है। ठीक है, तो ये RGB में अवेलेबल है। और इसकी आप केबल देख सकते हैं, आपको हाइब्रिड केबल मिला है यहाँ पर, ठीक है। और जेब्रॉनिक्स में भी सेम है, आपको हाइब्रिड केबल ही मिलेगा यहाँ पर। अपने पास और कौन सा कॉम्बो में कौन सा अवेलेबल है मेरे पास अभी फिलहाल? क्योंकि कॉम्बो में सेंसिटिविटी बहुत अच्छी मिलती है ना। ये भी कॉम्बो ही है, माउस कॉम्बो में। हाँ, इसका माउस इसे आज नीचे रहे, उसकी क्वालिटी भी अच्छी है। ओके, तो माउस की क्वालिटी आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर माउस ये भी RGB माउस दिया हुआ है विथ हाइब्रिड केबल। ओके, और यहाँ पर आपके पास बटन्स मिल जाते हैं। यहाँ पर देखिए आप, ये वाला बटन, ये स्क्रोलर है, तो यहाँ पर भी एक बटन है,
और इसकी सेंसिटिविटी कितने तक अपन ये कर सकते हैं? आगे पीछे DPI हाँ DPI इसके पीछे लिखा है ना DPI। एक मिनट ओके। तो इसकी DPI फोर्थ गियर एडजस्टमेंट की DPI है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो DPI यहाँ पर दी हुई है आप इसके अंदर एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपके पास माउस के अंदर ये सब, ये माउस की क्वालिटी भाई मतलब एकदम सरस बोले तो एकदम मस्त क्वालिटी है माउस की। लेकिन कीबोर्ड ने मुझे थोड़ा अपसेट कर दिया इसके अंदर, ये कीबोर्ड ने थोड़ा अपसेट कर दिया। हालांकि इसकी बिल्ड जो है यहाँ पर से ये एल्यूमिनियम की पूरी बिल्ड दी हुई है, यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा एल्यूमिनियम बिल्ड है। लेकिन मतलब बोलते हैं ना कीबोर्ड यूज़ करने में थोड़ा मैकेनिकल में वो फील नहीं आ रही। बाकी अब दूसरा कौन सा लाइफ टेक में वगैरह में आपके पास अवेलेबल है क्या? हाँ ना लाइव। अच्छा तो ये भी कॉम्बो है? हाँ कॉम्बो, इसके साथ माउस पैड फ्री है। अच्छा माउस पैड फ्री है आपका? और मैकेनिकल। अच्छा ठीक है, ये वाला जो माउस पैड है ये इसके साथ फ्री मिलता है। ओके और ये मैकेनिकल है। आप यहाँ पर ओके तो इसके साथ माउस भी अवेलेबल है। तो ये माउस आप खोल के बता सकते हैं? ये वाले माउस भी मतलब RGB वाला गेमिंग माउस आपके पास अवेलेबल है। या इसके बटन उसके जितने इम्प्रेसिव नहीं है, मतलब एकदम बेसिक वाले हैं। और इसकी DPI कितनी चेंज होती है? ये भी सेम है क्या? ओके तो इसकी भी DPI सेम है। उसके बाद ये वाला भी अवेलेबल है। आपने इसकी लाइफ टेक की प्राइसिंग क्या बताई? ये 1400 का है। 1400 का है। और ये एवेंजर की प्राइसिंग 800। ओके एंड देन ये वाला इसको शायद इसको सर खोल के नहीं बता सकते क्योंकि असल में इसका सील लगा हुआ है ना, ये पैक्ड है। तो इसकी प्राइसिंग कितनी मिल जाएगी मतलब, क्योंकि यहाँ पर हैंड रेस्ट भी दिया हुआ है? ये 1250 का है। 1250। लेकिन इसके अंदर की जो RGB वो चेंज होती है, मतलब फुल्ली चेंज होती है, बटन की वाइज मैपिंग वगैरह कर सकते हो? इसको आप बंद करना है तो बंद कर सकते हो। ओके और कलर सब ऐसे बदलती रहती लाइट में। अच्छा अलग। और इसके बाद ये वाला कौन सा है? ये लाइव टेक का दूसरा। ये भी लाइव टेक का है लेकिन वो अलग था, ये अलग। अच्छा ठीक है, हम यहाँ पर देख सकते हैं लाइव टेक का दूसरा वाला है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मतलब क्वालिटी एकदम मस्त दी हुई यहाँ पर, और स्पेस दबाने में तो अलग ही मज़ा आ रहा है। तो यहाँ पर क्वालिटी अच्छी है और ज़्यादातर सभी में हाइब्रिड केबल दिए हुए यहाँ पर। ओके और यहाँ पर माउस RGB मिल जाएगा आपको, कीबोर्ड भी RGB अवेलेबल है, ठीक है। और ये माउस का आप यहाँ पर रिजोल्यूशन देख सकते हैं, DPI वगैरह, ठीक है। यहाँ पर आप रिजोल्यूशन देख सकते हैं। ओके 7 कलर ब्रीथिंग इफेक्ट ये सबसे बड़ी बात इसके अंदर बैकलाइट में। और इसकी प्राइस क्या है अपने पास? ये आपको मिलेगा 1350 रुपये का। 1350। और अभी जैसा फॉर एग्जांपल मुझे गेमिंग कीबोर्ड नहीं चाहिए, सादे कीबोर्ड चाहिए, जैसे लॉजिटेक में मिल जाते हैं वगैरह। हाँ, तो लेकिन अपने पास सादे कीबोर्ड से क्या अवेलेबल है ना, वो भी बताइए था। डेल में जैसा मिलता है अपने को, लेकिन क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, मतलब कैसा डेल में मिल जाते हैं, फिर उसके बाद जेब्रोनिक में मिल जाता है, और फिर उसके बाद लॉजिटेक में मिल जाता है। तो ये वाले कीबोर्ड भी बता दीजिए। और साथ में माउस भी बता दीजिए। हाँ थोड़ा, ये जैसा डेल का ऑप्टिकल माउस हो वाला, और वायरलेस भी बता दीजिए एक दो। ओके ठीक है। तो अभी सब में पहले तो लॉजिटेक का वायरलेस बता दो, ठीक है। ये वाला लैपटॉप वगैरह के साथ सबके साथ खाली कीबोर्ड, खाली तो इसका ये कॉम्बो है क्या, मतलब सिंगल है? सिंगल है। ओके सिंगल है। तो इसकी प्राइस क्या है अपने पास? ये आपको 900 का आएगा वायरलेस। 900। इसकी MRP क्या है अपने पास? MRP मैक्सिमम रिटेल प्राइस ओके 19। तो इसके बाद ज़्यादा मतलब डिस्काउंट नहीं थे अपने? इतने लॉजिटेक में डिस्काउंट नहीं आता। अच्छा ठीक है। तो और फिर उसके बाद ये कॉम्बो पैक है। हाँ तो ये कितने का है? 1250। 1250 लॉजिटेक 220। आप इसकी MRP देख सकते हैं। ओके
तो ये दोनों थे, ये जो थे वो वायरलेस थे। ओके, तो अभी वायर्ड वाले देखते हैं। सबसे पहले आता है, ये भी वायरलेस है। हाँ डेल वायरलेस। ओके, ये भी डेल वाला जो कॉम्बो मिलता है ये भी वायरलेस है। तो इसके अंदर ब्लूटूथ पेयर जो खोल नहीं सकते इसको। नॉन ओपन। अच्छा, इसका सील है तो ओपन करके नहीं दिखा सकते भाई, लेकिन इसके अंदर यहाँ पर मेरे पास भी पर्सनली है ये वाला, तो मैं बता सकता हूँ इसके अंदर चिपलेट कीबोर्ड्स चिपलेट कीज रहते हैं। और बेसिकली ये मैं 4-5 साल से चला रहा हूँ, लेकिन इसके अंदर मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई इशू नहीं है, बहुत अच्छा चलता है। और इसका माउस भी अच्छा है। ओके, बैटरी साल 1.5 साल में एक बार चेंज करनी पड़ती है। तो एकदम बेसिक अगर आपको कीबोर्ड के लिए चाहिए तो बहुत अच्छी चीज़ है। इसकी प्राइसिंग क्या बताया आपने? 1300। ओके, और फिर इसके बाद माउस बता सकते हैं आप कितने? ये वायर वाला है, लॉजिटेक का कॉम्बो ऐसी आता है। ओके, अगर लॉजिटेक का आपको ये वायर वाला कीबोर्ड है। हाँ। और ये कॉम्बो मिलेगा, मतलब अलग ही अलग आता है कॉम्बो में। अलग अलग आता है, कॉम्बो नहीं, मतलब ये वाले जो है ये कॉम्बो नहीं है, ये अलग अलग सेल होते हैं। तो ये वाला कितने का आपको? ये माउस और कीबोर्ड 750 में पड़ता है। अच्छा, दोनों भी? आगे से कंपनी ने ऐसा ही कॉम्बो बनाया अलग अलग। अच्छा, आगे से कंपनी ने कॉम्बो बनाई, लेकिन इन लोग साथ में ही बेचते हैं। ये वाला 750 का दोनों बनता है, ठीक है। और ये वाला, ये कितने का ऑप्टिकल? ये डेल वायर वाला है। ये डेल वायर वाले, ये ऑप्टिकल माउस है। इसके अंदर DPI वगैरह सेटिंग चेंज नहीं होती है। और ये वाला जो मतलब एकदम बेसिक वाले है, और इसके अंदर भी सेम है, चिपलेट कीबोर्ड्स मिल जाते हैं आपको, ठीक है। और इसकी जो वारंटी आपको 3 इयर्स की वारंटी मिल जाती है। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पर स्टिकर भी है, इसका मतलब ये जेन्युइन प्रोडक्ट है। तो इसकी प्राइस क्या है अपने पास? ये आएगा आपको 790 का। 790 का दोनों कॉम्बो में मिला के, दोनों एक साथ। अरे बहुत सही है भाई। और फिर अभी अपने को जैसा हाई क्वालिटी के हेडफोन्स चाहिए रहते हैं, फॉर एग्जांपल मैं एडिटिंग करता हूँ तो मुझे पर्सनल लेवल पे बहुत ज़्यादा हाई क्वालिटी के हेडफोन्स चाहिए रहते हैं। हाँ, तो अपने पास ऐसे हेडफोन्स अवेलेबल है क्या अभी? अभी तो मेरे पास बेसिक है। अच्छा, लेकिन ऑर्डर दोगे तो मिल जाता है। नहीं, वायरलेस पे भी अपने पास अवेलेबल है? बोट है। बोट का है, जेबीएल का है। अच्छा, बोट का है। तो बोट का कितने का अवेलेबल है? बोट का 2250 है। 2250 का है। हाँ। तो ये RGB में? नहीं, सादा नॉर्मल है। नॉर्मल है, दोनों भी नॉर्मल है। हाँ। मेरे पास RGB में अवेलेबल है क्या? RG में इंस्पुट का आएगा, अच्छा, हैंड्स का? टेक का आएगा। ठीक है। और फिर अगर आपको ये राउटर वगैरह लेना है तो राउटर वगैरह भी अवेलेबल है? अवेलेबल है, डुअल बैंड आता है, एक्से। अच्छा, ठीक है। ये वाला कितने का राउटर जो एकदम बेसिक में आता है? ये 900 का आता है। ये वाला राउटर 900 का है, ठीक है। या ये 850 का है। 850 का आता है। और ये डुअल बैंड मतलब एक 2.4 गीगाहर्ट्ज और एक 5 गीगाहर्ट्ज? 5 गीगाहर्ट्ज का आता है, वो भी वो वाला भी है। हाँ, तो वो वाला बता सकते हैं आप, वो वाला कौन सा है? ये 5 गीगाहर्ट्ज वाला ये है। ये 5 गीगाहर्ट्ज। हाँ। कितने इसके अंदर 5 गीगाहर्ट्ज के एंटीना है? ये 4 एंटीना है। 4 एंटीना, चारों भी 5 गीगाहर्ट्ज के। हाँ। ओके। और वो C20 मॉडल है, 750 Mbps है। ओके, 750 MB पर सेकंड का मॉडल। या तो उसकी वो प्राइस? डुअल बैंड है खाली, ओनली। वो डुअल बैंड है। ये ओनली फुल गीगाबाइट है। ये फुल गीगाबाइट है। ओके। और वो वाला ऊपर वाला? वो डुअल बैंड है ओनली। ओके। तो उसकी प्राइसिंग कितनी है ऊपर वाली की? 1400 रुपये। 1400 रुपये। तो वो भी अलग चाहिए वो 1400 रुपये। 1400 रुपये। और नीचे वाला? वो 2350 का है। 2350। तो अभी बैक टू अवर टॉपिक। तो सबसे पहले हमें कैबिनेट चाहिए रहता है कोई पीसी बिल्ड करने के लिए। तो ये सादे वाले वाला 1400 तक आ जाए। तो ये कहाँ से, इसकी स्टार्टिंग कहाँ से होती है? मतलब 14 से स्टार्ट होते हैं। 14 से स्टार्ट होते हैं। और अगर जैसा DVD रैम के अलावा ना, मतलब DVD साथ। ओके। और फिर इसके बाद अगर हम RGB वाला लेने जाएंगे, मतलब उसके बाजू में ग्लास 2500 के आसपास में, 2500 के स्टार्ट है उधर। 2500 की स्टार्टिंग या तो इसके अंदर अलग अलग भी जैसा मतलब कस्टम बनवा के लेते हैं तो वैसे ही मिल जाएगा अपने पास? या अच्छा, ठीक है। तो भाई ये वाले जो अपने पास मॉनिटर्स अवेलेबल है, तो ये मॉनिटर्स कौन कौन से बता सकते हैं आप? डेल के है, LG के है, सैमसंग के है, एसर के है, ओसी के है। अच्छा, तो इन लोग में मतलब अभी गेमिंग के लिए परफॉर्मेंस बहुत ज्यादा मैटर करता है। हाँ। तो यहाँ पर रिफ्रेश रेट चाहिए रहता है, तो इसके अंदर गेमिंग वाले कौन कौन से और कितनी इसकी प्राइस रेंज है? जो मिनिमम अगर गेमिंग के लिए कोई इंसान किसी को अगर चाहिए, नॉर्मल अगर गेमिंग है तो 75 हर्ट्ज तक हो जाता है रिफ्रेश रेट। लेकिन अगर हाई एंड कोई बड़ा गेमर है जिसको बड़ा मशीन लेना है तो उसको कम से कम 144 हर्ट्ज के मॉनिटर लगते हैं। और 144 हर्ट्ज के बाद 240 हर्ट्ज भी आता है और उसके बाद 265 हर्ट्ज भी आता है लास्ट। तो मतलब 265 हर्ट्ज मतलब एकदम हाई हो गया। मिनिमम 144 हर्ट्ज तो लगता ही है। तो आप बता सकते हैं इसकी प्राइसिंग कितनी है?
नॉर्मली 144 हर्ट्ज के मॉनिटर ब्रांड वाइज है, जैसे कि सस्ते, जैसे एसर हो गया, एओसी हो गया, ये इसके रेंज थोड़े कम है, ये लो ब्रांड है। बट अगर आप हाई ब्रांड में जाओगे तो सैमसंग है, डेल है, ये सब प्राइस वाइज हाई है। अच्छा हाँ। तो एक आप ऐसी मिनिमम स्टार्टिंग पकड़ लो ना, स्टार्टिंग अगर लोअर 144 हर्ट्ज में जाओगे आप तो कम से कम 12,500 से स्टार्ट होता है। अच्छा ठीक है। नेक्स्ट हम जा रहे हैं तो यहाँ पर ये यूपीएस भी आपके पास अवेलेबल है। हाँ। तो ये यूपीएस कितना बैकअप दे देते हैं? ये यूपीएस जो रहता है इसमें दो टाइप के आते हैं, एक तो 620V और एक आता है 1080V है, 1 kVA। तो जो 1 kVA होता है उसका बैकअप 20 से 25 मिनट होता है और जो 620V रहता है उसका 10 मिनट रहता है, 10 से 12 मिनट। अच्छा, तो इसके अंदर बैटरी वही 12 वोल्ट की अवेलेबल होती है? हाँ। अच्छा ठीक है। और इसकी प्राइसिंग क्या आ जाती है अपने को? उसका प्राइसिंग अभी अच्छे ब्रांड में जाओगे लेने तो 2,000 रुपये 620V स्टार्ट है। अच्छा। और अगर थोड़ा लो ब्रांड में जाओगे तो 1600-1700। ये ज़ेब्रोनिक का 1600-1700। ओके, थैंक यू वेरी मच। हाँ 1700-1800 से स्टार्ट सर है। आपका नाम क्या है? आकाश। आकाश, थैंक यू वेरी मच सर, आपको भी। और पंकज भाई, थैंक यू वेरी मच भाई। ठीक है, थैंक यू वेरी मच ऑल ऑफ यू। तो अभी जो शॉप आपने देखे ये मतलब शॉप्स कैसी थी, एकदम जेन्युइन ब्रांड लेना है आपको तो इसके लिए बेस्ट है ये वाली शॉप्स। लेकिन अगर आपको जेन्युइन ब्रांड नहीं लेना है, यहाँ पर बहुत सारे ऐसे शॉप्स अवेलेबल है, आप जा सकते हो, चेक कर सकते हो वो सब शॉप्स भी। अगर आपको जेन्युइन ब्रांड नहीं लेना है ना, मतलब फॉर एग्जांपल कोई भी एक ऐसा माइक्रोफोन वगैरह लेना है जो सस्ता हो एकदम, मतलब ठीक ठाक है लेकिन मतलब चल जाए एकदम अच्छे से, चाइनीज़ प्रोडक्ट हो थोड़ा बहुत, तो आप ये सब शॉप्स पे आ सकते हैं। यहाँ पर बताता हूँ मैं, देखिए ये जो सब शॉप्स है यहाँ पर आपको ये सब प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे। ओके, तो अभी ये वाली शॉप पे देखते हैं अंकल के पास क्या क्या चीज़ें अवेलेबल। तो अंकल आपके पास अभी कौन कौन सी चीज़ें अवेलेबल आप बता सकते हैं? कंप्यूटर हार्डवेयर का टोटल आइटम जो चाहिए मांगो। अच्छा ठीक है। तो आपके पास यहाँ पे पेन ड्राइव वगैरह अवेलेबल है? पेन ड्राइव है, मेमोरी कार्ड है, हार्ड डिस्क है, SSD है, अच्छा। रैम है, CPU है। तो ये जो आपके पास पेन ड्राइव अवेलेबल है ये ओजी है? जी Original है? जी, कंपनी का डायरेक्ट वारंटी मिल जी, जाएगी? 5 ईयर 3 ईयर जैसा कंपनी का जितना रहेगा वो मिलेगा। ये न्यू अभी ये सैंडीज का 5 साल का, ये EVM का 10 साल वारंटी वाला, किंगस्टन 5 साल का, बोरेबर और HP का लोगे तो 2 साल का। तो जैसा कंपनी का रहेगा उस हिसाब से मिलेगा। कितनी है? ये 1400 रुपया 128। अच्छा ठीक है। और ये जो दूसरी किंगस्टन की प्राइस है? 1200 रुपया। और ये EVM 300 रुपया, वो मेमोरी कार्ड है। ओके, मेमोरी कार्ड है। और ये OTG के साथ, ये C टाइप है मेरे ख्याल से। हाँ, C टाइप OTG के साथ कितने का मिल जाएगा? 800 रुपया 64। 800 रुपये। और यहाँ पर ये छोटे मोटे कीबोर्ड के अवेलेबल है, यहाँ पर लाइट टेक के है, यहाँ पर नॉर्मल 200 से स्टार्ट होगा, अलग अलग ये वाले की प्राइस कितनी? 200 रुपया। 200। इसके अंदर चिपलेट कीबोर्ड रहेगा बराबर? जी। अच्छा ठीक है। और ये वाला ये RGB के साथ है क्या? जी 900। ये कॉम्बो है दोनों का? जी, कीबोर्ड और माउस साथ में। अच्छा ठीक है। और ये वाला लॉजिटेक का कितना? 250। 250 जी ओजी है? जी ओजी 250। ओजी की फुल गारंटी। अच्छा ठीक है। और फिर आपके पास माइक्स वगैरह अवेलेबल है? जैसा चाहिए वैसा। बोया वगैरह का माइक मिलेगा, बता सकते हैं? मिलेगा। अभी रेडी में नहीं है बोया का। अच्छा, मंगा के मिल जाएगा? जी, ऑर्डर से मिलेगा। अच्छा। और फिर आपके पास ये लॉजिटेक का कैमरा कितने का है? ये 1800 1800 30 पिक्सल पे ये कर सकते हैं, 30 frames per second पे बराबर? हाँ। तो ये कितने का अपने पास? 1800। 1800 जी। और अगर आपको चाइनीज का टीवी बॉक्स चाहिए? हाँ, ये एंड्रॉइड बॉक्स है। एंड्रॉइड बॉक्स जो, लेकिन मतलब ये थोड़ा टिकाऊ नहीं रहता है, मैं रिकमेंड बिल्कुल नहीं करूँगा क्योंकि मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। ये वाला जो बॉक्स है ना, ये रिबूट पे थोड़ा प्रॉब्लम करता है, तो इसको मैं रिकमेंड बिल्कुल नहीं करूँगा। ओके। तो ये वाला कितने का आपके पास? 500। ये RGB स्पीकर है? जी, RGB स्पीकर है आपके पास, 500 का अवेलेबल है। और अगर आपको हेडफोन चाहिए अच्छे ब्रांड के तो ये वाला कितने का? ये वाला 400 रुपया। ओके, 400 रुपये का है। हाँ, ये दोनों वो भी 400 रुपया। 400 रुपये का, ये ओजी में 400 रुपये? जी जी। अच्छा ठीक है। तो वो आगे USB वाला है 700। ये USB वाला है जिसके अंदर आपको थोड़े ऑप्शन भी मिल जाते हैं साथ में। हाँ, वो म्यूट का फंक्शन है उसमें। म्यूट का फंक्शन मिल जाता है? जी। ओके। तो उसके आगे वो 3.0 केसिंग है। 3.0 वाला? जी, वो 600 का आएगा। उसके आगे वो IP कैमरा है। ओके। ये कैमरा इसके लिए IP कैमरा, हाँ, सिक्योरिटी के लिए मेमोरी डाली जाती है और फिर यूज होता है। उसके आगे वेब कैम है। आपने बताया ये स्ट्रीमिंग भी करता है जैसा अभी MI के नए कैमरास वगैरह? हाँ, सब कर रहा। हाँ, उसके बाद में ये वेब कैम। ये वेब कैम? हाँ,
लैबकेयर का वेबकैम है, ये लॉजिटेक का वेबकैम है, ये लाइवटेक का वेबकैम है, ये माइक्रोसॉफ्ट का वेबकैम है, सब वैरायटी मिलेगी। बता सकते हैं आप, जैसा अभी हमने ये वाला लॉजिटेक का तो पूछ चुके हैं। हाँ, अब ये लाइवटेक की 1400। ओके 1400। और ये माइक्रोसॉफ्ट का 1500। 1500। ओके। और ये छोटे वाले जो स्पीकर जिसको प्लॉट बोलते हैं अपन, प्लूटो स्पीकर आपको आएगा 350 रुपया। और ऊपर के इंटेल के 300 रुपया। ओके। हाँ तो और यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर बहुत सारे अलग बोल भाई कौन सा मंगा? वाईफाई यूएसबी वगैरह भी अवेलेबल जी जी। तो ये कितने का आपके पास? ये 100 रुपया। ये 100 रुपए वाले? नहीं, वो ब्लूटूथ 100 रुपये का। ये वाला? हाँ, ये 100 रुपये का, वो वाला 200 रुपये का है। ये 200 रुपए का? हाँ। इसके अंदर ब्लूटूथ प्लस वाईफाई दोनों? नहीं, ओनली ब्लूटूथ। ओके, ओनली ब्लूटूथ। और ये ब्लूटूथ प्लस वाईफाई दोनों की आजकल एक साथ मिल जाता है? 600 का आएगा। ओके 600। और अगर आपको हार्ड ड्राइव वगैरह मतलब आपके पास सब मिलेगा। पैर में पड़ी हुई है जी। तो आप ये वाला यूज कर सकते हैं। इसको SATA केबल बोलते हैं, जो आप पेन ड्राइव के जरिए यूज कर सकते हैं इसको। बोल कौन सा दूं भाई? डेटा के लिए रहता है। तो बेसिकली इसके अंदर दो रहता है। अगर आपको पास हार्ड ड्राइव वगैरह स्पेयर में पड़ी हुई है तो आप ये वाला यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर दो आपको मिल जाएंगे, एक जो रहता है वो SATA केबल के लिए रहता है और एक पावर देने के लिए रहता है, ठीक है। और ये साउंड कार्ड कितने का है? ये जो साउंड कार्ड आप ब्लू कलर में देख सकते हैं, ये वाला 100 रुपीज़ का है। और ये रिसीवर प्लस ट्रांसफॉर्म, और ये अपना इथरनेट एडेप्टर, ये यहाँ पर वाला इथरनेट एडेप्टर, ये सी टाइप एडेप्टर कितने में? 400। और अगर वारंटी वाला लोग है तो 1000 रुपीज़ तक आ जाता है। और फिर अगर आपको USB हब चाहिए तो USB हब कितने का है? 150 से स्टार्टिंग है। ये जो वाइट वाला जो हब आप देख सकते हैं यहाँ पर, ये 150 रुपये का मिल जाता है। और अगर 3.0 में लेने जाए तो 3.0 में ओरिजिनल मिनिमम जो रहता है वो 1000 रुपीज़ का। और यहाँ पर देखो, यहाँ पर लाइवटेक का भी आपको मिल जाता है इथरनेट एडेप्टर। ये कितने का है? 300 रुपये का है, ठीक है। और अगर आप लैपटॉप यूज़र है तो आपके लिए तो क्लीनिंग ये तो बहुत ज़रूरी रहता है। ये क्लीनिंग का कितने का है? 200 रुपये का पूरा क्लीनिंग किट मिल जाता है आपको। और उसके बाद अगर आपका पास सेकेंडरी DVD रैम दी हुई आपके पास अपने लैपटॉप में, आपको उसको HDD में हार्ड डिस्क में कन्वर्ट करना है तो ये कितने का हार्ड ड्राइव का अडेप्टर? वो 150 रुपया। KD बोलते हैं इसको। ओके, तो KD ये 150 रुपये का अवेलेबल है। और आपके पास गेमिंग पैड भी अवेलेबल है, गेम पैड्स वगैरह? हाँ, वो है ना। ये गेम पैड कितने का है? ये गेम पैड आएगा 600 का। 600। गुंजाइश नहीं है अंकल? नहीं, इसमें दूसरा वाला कम में आएगा। ये 600 का आएगा। अभी के टाइम पे मतलब स्ट्रीमिंग करते टाइम गेम पैड बहुत ज़रूरी हो जाता है, तो ये थोड़ा भी कम नहीं आएगा लाइवटेक का? इसमें वो वारंटी वाला, बिगर वारंटी का लोगे तो मिल जाएगा 300 रुपया, 350 रुपया, 400 रुपया, अलग अलग जैसा लेंगे। अच्छा अंकल, थैंक यू वेरी मच। ओके। और ये अपने पास ये भी है प्रोटेक्शन के साथ है ये 200 से लेकर 2000 तक वैरायटी है। अच्छा, 200 से 2000। और ये एनक्लोजर कितने का? ये हार्ड ड्राइव एनक्लोजर है। अगर आपके पास स्पेयर में हार्ड ड्राइव पड़ी हुई लैपटॉप वगैरह की तो आप उसको एक पोर्टेबल HDD में कन्वर्ट कर सकते हैं। 3.0। तो ये 3.0 में अवेलेबल है। और इसमें 2.0 चाहिए तो 300 रुपया, और बिगर वारंटी का चाहिए तो 200 रुपया। अच्छा, और ये 3.0 वारंटी के साथ चाहिए? जी, 1 ईयर वारंटी। कितने का रहता है? 300 रुपया वारंटी। 3.0 600। अच्छा। और नॉर्मल 300। 300 में ये आएगा। 300 में? अच्छा ठीक है, 300 में आपको ये देखो लाइवटेक का ये वाला मिल जाएगा। ये 2.0 है ना? जी, ये 2.0 है। ओके, और ये जो है ये 3. ये देखो, ये 3.0 आपको देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो थैंक यू वेरी मच अंकल। और एंटीवायरस भी है। अगर आपको एंटीवायरस चाहिए तो ये सब एंटीवायरस भी अवेलेबल है, ठीक है। ये कितने के? अभी तो फिलहाल विंडोज़ डिफेंडर सबसे लिए यहाँ पर। अगर आपको मैं एंटीवायरस रिकमेंड नहीं करूँगा क्योंकि अपना जो विंडोज़ डिफेंडर का एंटीवायरस रहता है वो बेस्ट रहता है।